बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम क्लास। टुडे वी विल स्टार्ट चैप्टर नंबर 3 एंड द टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज आइडेंटिफिकेशन ऑफ फिशेस अप टू फैमिलीज, ऑर्डर्स, जेनस एंड स्पीशीज। फ्रॉम द कोर्स ऑफ प्रिंसिपल ऑफ फिश बायोलॉजी, आइडेंटिफिकेशन ऑफ फिश स्पीशीज बाय क्लासिफाइंग इनटू ग्रुप्स। क्लासिफिकेशन इज अ मेथड ऑफ आइडेंटिफाइंग, नेमिंग एंड ग्रुपिंग रिलेटेड ऑर्गेनिजम्स। In order to communicate with one another, scientists use a worldwide standardized method of classification by classifying organisms into groups related to shared physical traits, physiology, genetics, and evolutionary history. Scientists hope to discover other similarities among the groups. Now, question is, how organism species are identified? Organism species are identified by classification, and why classification is important? Classification is important because classification facilitate the identification of organism. Classification helps to establish the relationship among various group of organism and helps to study the phylogeny and evolutionary history of organisms. Now we will discuss what is kingdom classification and what is phylum classification. Taxonomy uses hierarchy of groups that start with kingdoms. Kingdoms are divided into groups called phyla, which are further divided into classes. Basically, kingdom classification is the highest classification method into which organisms are grouped in the taxonomy. It is ranked above the phylum, and phylum classification is the level of classification or taxonomic rank below the kingdom and above the class. Fish classification up to kingdom. If fish are classified up to kingdom, fish belong to kingdom Animalia and phylum Chordata. Let's start classification with superclass Pisces. What is Pisces? Word Pisces derived from Greek word Pisces mean truly jawed fishes. Study of fishes is called ichthyology. Here we will discuss some general characteristics of fishes. Body of fishes mostly covered with scales, except few species which are scaleless. Fishes are mostly ectothermic, means they maintain their body temperature with respect to their surrounding environment. That's why they are called cold-blooded animals. Fish mostly respire by gills. They have well-developed lateline system and two-chambered heart with one auricles and one ventricles. Classification of fishes up to families, order, genus and species. Classes are further divided into groups called orders. Orders are subdivided into families, which are subdivided into genera, which are further subdivided into species. As the classification system subdivides, individuals within group become increasingly similar. The member of each progressive subdivision share more and more physical, physiological, behavioral, and genetic trait. Basically, scientists classified organisms into different groups like families, order, genus, and species for their identification. What is order classification? Order is a rank between family and genus and species. Order is split into families and each family belong to different genus and species. Let's look upon Pisces classification. Pisces basically includes three classes, that is Placodermae, Elasmobranchae and Osteichthyes. Elasmobranchae is also called Chondrichthyes. First class Placodermae, it mostly contain extinct fishes and their exoskeletons are covered with bony plates or shield. This is called bony fishes because their endoskeleton is bony. The hyoidean gill slits are complete. It is not reduced. Heterocercal caudal fin is seen. It means their tail fin is heterocercal, which has two unequal lobes. Hyoid arc will not support the jaws. Jaws are not supported by hyoid arc. Primitive jaws are seen in this species. They survive up to Permian period of Paleozoic era, which began 299 million year ago. Examples are Iski Climatius and Bothriolepis. Second class Chondrichthyes, which is also called Elasmobranchae. These fish are exclusively marine. ज़्यादातर इसमें marine species पाई जाती हैं. Body इनकी black white scale से cover होती है. Cartilaginous skeleton होता है, जिसकी वजह से इनको cartilaginous fish भी कहा जाता है. Jaw suspension is amphistylic or hyostylic. Amphistylic means their jaws are directly connected with cranium, or hyostylic means their jaws are not connected with
क्रेनियम 5 to 7 पेयर्स ऑफ गिल्स प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर। एक्सटर्नल गिल ओपनिंग सेपरेट होती हैं, दे आर नॉट कवर बाय अपर कोलम, यानी इनके ऊपर अपर कोलम कवरिंग नहीं होती। हेट्रोसिरेकल कॉडल फिन इज सीन, इनकी टेल फिन हेट्रोसिरेकल होती है, मीन्स टू अन इक्वल लॉब्स होते हैं। मेल के पास क्लेस्पर ऑर्गन होता है फॉर कॉपुलेशन दैट इज यूज इन रिप्रोडक्शन। एयर ब्लैडर इज एबसेंट इन दिस फिशेज, इन फिशेज में मोस्टली एयर ब्लैडर एबसेंट होता है। क्लास एलास्मो ब्रांचिज फर्दर डिवाइडेड इन टू टू सब क्लासेज, फर्स्ट सब क्लासेज से लैची इन दिस फिशीज। द पेक्टोरल फिन हैज कार्टिलेजनस रॉड, यानी इनके पेक्टोरल फिन में कार्टिलेजनस रिंग्स या रेस या फिर रॉड प्रेजेंट होते हैं। फिन्स आर वेल डेवलप्ड। द कॉडल फिन इज हेट्रोसिरेकल, इनकी भी कॉडल फिन यानी टेल फिन हेट्रोसिरेकल होती है, मीन्स टू अन इक्वल लोब्स होती हैं। दिस सब क्लास हैज फोर ऑर्डर इन विच ओनली टू आर लिविंग, इस सब क्लास को फर्दर फोर ऑर्डर में डिवाइड किया जाता है जिसमें से ओनली टू आर लिविंग। फर्स्ट ऑर्डर है प्रोटोसिलैची विच कंटेन फिश विद जॉज एंड पॉइंटेड टीथ, नेजल ओपनिंग्स आर पेयर्ड, हायोस्टाइलिक आर जेम्फी स्टाइलिक जॉज सस्पेंशन होती है इनके अंदर। इट इज़ रिप्रेजेंटेड बाई फ्यू लिविंग स्पीशीज, यानी कुछ स्पीशीज इसकी सर्वाइव करी। एग्जाम्पल है इसकी हेट्रोलुएटस। सेकेंड ऑर्डर है यूओसिलैची स्किन कंटेन प्लैकॉइड स्केल, इनकी बॉडी प्लैकॉइड स्केल से कवर होती है। दिस फिशीज आर एक्सक्लूसिवली मेरीन, मोस्टली मेरीन वाटर में पाई जाती हैं। फाइव पेयर ऑफ गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं, दे ओपन सेपरेटली। इट इज़ डिवाइडेड इन टू टू सब ऑर्डर, फर्दर दिस ऑर्डर यू सिलैची जो है टू सब ऑर्डर। सब ऑर्डर प्लूरो ट्रीमेटा, गिल स्लिट्स ऑन द लेटरल साइड ऑफ द बॉडी, पेक्टोरल फिन्स आर डिस्टिंक्ट, इट इंक्लूड शार्क एंड डॉग फिशेज, इनकी बॉडी के लेटरल साइड पे गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं। यू कैन सी इन द पिक्चर, इसमें ज़्यादातर शार्क एंड डॉग फिशेज आ जाती हैं। एग्जाम्पल है इसकी स्कोलियोडोन हैमर हेडेड शार्क एंड स्टिगोस्टोमेटा टाइगर शार्क। हेयर इज द डायग्राम ऑफ स्कोलियोडोन डॉग फिशेज एंड टाइगर शार्क, यू कैन सी देयर डोर्सल एंड पेक्टोरल फिन क्लियरली। सेकेंड सब ऑर्डर है हाइपोटर्मेटा, इट इंक्लूड स्केट्स एंड रेस, द बॉडी इज फ्लैट एंड डोर्सो वेंट्रली, पेक्टोरल फिन्स आर एनॉर्मसली एक्सपेंडेड एंटीरियो पोस्टीरियरली एंड गिल ओपनिंग आर वेंट्रल एंड फाइव इन नंबर। इस ग्रुप में ज़्यादातर स्केट्स एंड रेस आ जाती हैं, बॉडी इनकी डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होती है, गिल ओपनिंग वेंट्रल साइड पर प्रेजेंट होती है, फाइव नंबर ऑफ गिल्स प्रेजेंट होते हैं। पेक्टोरल फिन इनका जो है वो एंटीरियर से लेके पोस्टीरियर तक एक्सटेंड होता है। डोर्सल फिन इज प्रेजेंट आर सीन ऑन द टेल्स, डोर्सल फिन ज़्यादातर टेल्स पे प्रेजेंट होते हैं। एग्जांपल है इसकी प्रिस्टिस सॉफिश राइनोबाइटस गिटार फिश टॉर्पीडो इलेक्ट्रिक रे राजा स्केट्स ट्राइगोन स्टिंग रेस माइलियोबेटिस ईगल रेस। सब क्लास टू ब्रेडियो डोंटी, इट इंक्लूड फोसल्स एंड मॉडर्न चिमारा, इसमें ज़्यादातर फोसल स्पीशीज होती हैं लाइक मॉडर्न चिमारा। माउथ इज स्मॉल एंड बॉन्डेड बाई लिप्स, स्मॉल माउथ होता है, वेल डेवलप्ड लिप्स होते हैं, होलिस्टेलिक जॉ सस्पेंशन होती है, इनकी गिल ओपनिंग आर इंक्लूज इन बोनलेस अपर कुलम, यानी अपर कुलम प्रेजेंट होता है। मेल पोसेसिज अ फ्रंटल क्लेस्पर ऑन द हेड, हेड रीजन पे क्लेस्पर प्रेजेंट होता है मेल के। फॉर कॉपुलेशन इट इज़ डिवाइडेड इनटू टू ऑर्डर, फर्दर दिस क्लास फर्दर डिवाइडेड इनटू टू ऑर्डर। ऑर्डर वन यू ब्रेडियोडोंटी, इट इंक्लूड्स हेलोडस फिशेज। सेकंड ऑर्डर है होलोसिफेली, इट इंक्लूड्स चिमारा, दीज आर कॉल्ड डेवल फिशेज, इसको डेवल फिशेज भी कहा जाता है। इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड किंग ऑफ फेरिंग्स, इट हैज़ लॉन्ग नैरो पॉइंटेड बॉडी। क्लास थ्री ओस्टिकथीस आर टीलोस्टोमाई विच इज़ आल्सो कॉल्ड बोनी फिशेज, दीज फिशीज आर मेरीन फ्रेश वाटर एंड ब्रैकिश वाटर, यानी मेरीन फ्रेश वाटर और ब्रैकिश वाटर में ज़्यादातर ये पाई जाती हैं। थ्री टाइप ऑफ स्केल्स इनकी बॉडी पे प्रेजेंट होते हैं लाइक साइक्लॉइड टीनाइड और गेनाइड। बोनी एंडोस्केलेटन होता है, जॉ सस्पेंशन ऑटोस्टाइलेटिक होती है, अपर कोलम भी प्रेजेंट होते हैं। क्लेस्पर्स आर एबसेंट, यूजली एयर ब्लैडर इज प्रेजेंट, एयर ब्लैडर इनमें प्रेजेंट होता है। दिस क्लास फर्दर डिवाइडेड इंटू टू सब क्लासेज, सब क्लास वन क्रॉसोप्टेरिगी, सेकेंड क्लास एक्टिनोप्टेरिगी। सब क्लास वन क्रॉसोप्टेरिगी, इन दिस क्लास बोनी फिशीज आर इंक्लूडेड विच कंटेन मैसिव एंड लोब्ड फिन, दिस क्लास आर फर्दर सब डिवाइडेड इनटू टू ऑर्डर्स। ऑर्डर वन रिफिडिस्टिया, दिस ऑर्डर इंक्लूड एक्सटिंक्ट फिशीज, बट इन 1938 वन सिलोकैन फिश वॉज कॉट, दिस वॉज आइडेंटिफाइड एज रिफिडिस्टियन फिश बाय मिस लैटिमर, दिस फिश इज कॉल्ड लैटिमेरिया, इट इज़ द ओल्डेस्ट लिविंग फॉसिल्स। ज़्यादातर इस ऑर्डर में एक्सटिंक्ट फिशेज ही
पाई गई हैं, लेकिन 1938 में एक सिलोकैंथ फिश फाइंड की गई जिसको लेटिमेरिया के नेम से जाना जाता है। ये एक ओल्डेस्ट लिविंग फॉसिल है, यू कैन सी इन द पिक्चर। सेकेंड ऑर्डर है डिपनॉय। दिस ऑर्डर इंक्लूड लिविंग फिशेज। इसमें इस ऑर्डर में ज़्यादातर लिविंग फिशेज हैं। इन द प्रेजेंट डे ओनली 3 जेनर्स आर लिविंग। दे शो डिसकंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन, यानी इसकी 3 स्पीशीज जो हैं वो सर्वाइव कर रही हैं। नियो सेराटोडस ऑस्ट्रेलियन लंग फिशेज, प्रोटोप्टेरस अफ्रीकन लंग फिशेज, लेपिडोसायरन साउथ अमेरिकन लंग फिशेज। इट इज सब क्लास ऑफ ओस्टिकथीस, दैट इज एक्टिनोप्टेरिगी। दिस फिशेज विल लिव इन फ्रेश वाटर, मेरीन वाटर, यानी फ्रेश वाटर और मेरीन वाटर में पाई जाती हैं ये स्पीशीज। दे डू नॉट शो इंटरनल नोस्ट्रिल्स, इंटरनल नोस्ट्रिल्स इनमें एबसेंट होते हैं। क्लासेज सब डिवाइडेड इंटू 3 इंफ्रा क्लासेज। फर्स्ट इंफ्रा क्लासेज कॉन्ड्रोस्टियाई। दिस सुपर ऑर्डर इंक्लूड 3 ऑर्डर ओनली, फिशेज ऑफ वन ऑर्डर आर सर्वाइविंग। इसको फर्दर 3 ऑर्डर्स में डिवाइड किया जाता है। ओनली वन ऑर्डर सर्वाइविंग है, दैट इज पॉलिप टेरीफॉर्म्स द फिशेज विद गेनोइड स्केल्स। कॉडल फिन इज सिमेट्रिकल, डोर्सल फिन हैज़ मैनी पैक्यूलर फिनलेट्स। इनके डोर्सल फिन में फिनलेट्स प्रेजेंट होते हैं। बॉडी इनकी गेनोइड स्केल से कवर होती है। एग्जाम्पल है इनकी पॉलिप टेरस। एक्टिनोप्टेरी की सेकेंड इंफ्रा क्लास है होलोस्टियाई। दिस इंक्लूड 2 ऑर्डर, जिसके फर्दर 2 ऑर्डर हैं एमी फॉर्म्स एंड लेपिडोटी फॉर्म। एमी फॉर्म है कॉडल फिन इज हेट्रोसीरेकल्स। इनमें जो स्पीशीज पाई जाती हैं उनके कॉडल फिन यानी टेल फिन हेट्रोसीरेकल्स होते हैं, मीन्स अनइक्वल लोब्स होते हैं। एग्जाम्पल है इनकी एंटिया बोइंस। सेकेंड ऑर्डर है लेपिडोटी फॉर्म्स, नेसल ओपनिंग एट द एंड ऑफ द मच एलोंगेटेड स्नाउट, यानी इनके एलोंगेटेड स्नाउट होती है और एंड पे नेजल ओपनिंग प्रेजेंट होती है। कॉडल फिन इज एब्रीवेटेड हेट्रोसीरेकल्स, कॉडल फिन इनके भी हेट्रोसीरेकल्स होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी लेपिडोस्टियस यानी गार पाइप। इट इज थर्ड क्लास ऑफ एक्टिनोप्टेरिकी, दैट इज टीलोस्टिटाई। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सुपर ऑर्डर। इट इंक्लूड नियरली 25,000 स्पीशीज। इसमें 25,000 स्पीशीज पाई जाती हैं और इसके मैनी ऑर्डर हैं। ऑर्डर वन है कल्पी फॉर्म, विच इंक्लूड दो स्पीशीज विच हैव होमोसीरेकल टेल फिन। एग्जाम्पल है इसकी हिल्सा लेशिया एंड सेकेंड एग्जाम्पल है इसकी। सेकेंड ऑर्डर है सिप्रेनी फॉर्म्स, वे ब्राइन ओजिकल्स कनेक्टिंग द ईयर विद एयर ब्लैडर इज प्रेजेंट। एयर ब्लैडर इज कनेक्टेड विद डक टू द एलिमेंट्री कनाल। इनका जो एयर ब्लैडर होता है एलिमेंट्री कनाल से कनेक्ट होता है। इसके अलावा ईयर ओजिकल्स जो होती हैं वो ब्लैडर के साथ कनेक्ट होती हैं टू मेंटेन द बॉडी बैलेंस। एग्जाम्पल है इसमें कार्ब्स की, जिसमें आ जाते हैं लेबियो सिनिना एंड बार्बर स्पीशीज आ जाती हैं। ऑर्डर 3 है एंग्यूली फॉर्म्स, बॉडी लाइक एयर ब्लैडर इफ प्रेजेंट कनेक्टेड विद इंटेस्टाइन बाय अ डक्ट। इनकी बॉडी लाइक होती है यानी लॉन्ग नैरो पॉइंटेड बॉडी होती है, और अगर एयर ब्लैडर इनके अंदर प्रेजेंट हो तो इंटेस्टाइन के साथ कनेक्टेड होता है। एग्जाम्पल है इसकी एंग्यूला। ऑर्डर 4 है बिलोनी फॉर्म्स, फिजियोक्लिस्टिक फिशेज प्रेजेंट होती हैं इन विच फिन्स आर विदाउट स्पाइंस, इनके फिन स्पाइनलेस होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी एक्सोक्वाइटस, फ्लाइंग फिशेज इसमें होती हैं एंड साइलोरस सेकेंड एग्जाम्पल। ऑर्डर सिंगनेटी फॉर्म्स, फिजियोक्लिस्टिक फिशेज इन विद द फर्स्ट डोर्सल फिन इफ प्रेजेंट इज स्पाइनस, अगर इनमें डोर्सल फिन प्रेजेंट हो तो स्पाइनी होता है। एग्जाम्पल है इसकी हिपोकैम्पस, जिसमें सी हॉर्सेज होते हैं, सिंगनाथस जिसमें ज़्यादातर पाइप फिशेज आ जाती हैं। ऑर्डर 6 है सीन ब्रेनी फॉर्म्स, ई लाइक बॉडी होती है इनकी, एयर ब्लैडर इनमें एबसेंट होता है एंड स्पाइनी फिन्स एबसेंट होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी सिंफीनियस। ऑर्डर 7 है पर्सी फॉर्म्स, फिजियोक्लिस्टिक फिशेज फिन यूजली विद स्पाइंस, इनके स्पाइनी फिन्स होते हैं, यूजली 2 डोर्सल फिन्स इनकी बॉडी पे प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी एनाबास क्लाइंबिंग पर्च। ऑर्डर 8 प्लियोरो नेक्टी फॉर्म, बोथ आइज आर सिचुएटेड ऑन वन साइड, स्कल इज एसमेटिकल, फिन यूजली विदाउट स्पाइन, अडल्ट विदाउट एयर ब्लैडर, यानी इनके अडल्ट स्पीशीज में एयर ब्लैडर एबसेंट होते हैं, स्पाइनलेस फिन होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी साइनोगियोसिस। ऑर्डर 9 एक कैनीफॉर्म, द स्पाइनस डोर्सल फिन प्रेजेंट एंड एडहेसिव डिस्क प्लेस्ड ऑन द हेड, एयर ब्लैडर इज एबसेंट, इनके हेड रीजन में एडहेसिव डिस्क प्रेजेंट होती है, एयर ब्लैडर इनमें एबसेंट होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी सकर फिश। ऑर्डर 10 है ओफियोसिफेली फॉर्म, फिजियोक्लिस्टिक फिशेज इन विच फिन्स आर विदाउट स्पाइन, यानी स्पाइनलेस फिन होते हैं, स्केल्स आर साइक्लाइड, बॉडी इनकी साइक्लाइड स्केल से कवर होती है, एयर ब्लैडर इनमें वेरी लॉन्ग होता है। एग्जाम्पल है इसकी चनार ओफियोसिफेलस। ऑर्डर 11 टेट्राडोनेटी फॉर्म, गिल ओपनिंग रिस्ट्रिक्टेड, एयर ब्लैडर इज प्रेजेंट आर एबसेंट, इन स्पीशीज में
एयर ब्लैडर प्रेजेंट हो भी सकते हैं और एबसेंट भी होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी टेट्राडॉन डायोडन एंड पोर्कोपाइन फिशेज। ऑर्डर 12 है गैडीफॉर्म्स फिजियोक्लिस्टिक फिशेज इन विच फिन्स आर विदाउट स्पाइन यानी स्पाइनलेस फिन्स होते हैं। स्केल इनके साइक्लाइड होते हैं। एग्जाम्पल है इसकी गॉडस जिसको कॉड भी कहा जाता है। यू कैन सी इन द पिक्चर। नाउ वी विल आइडेंटिफाई सम फिश स्पीशीज बाय देयर फैमिली। दीज फिश फैमिलीज आर कंसिडर्ड गेम फिश स्पीशीज। ट्राउट एंड सालमन फैमिली विच इज ऑल्सो कॉल्ड सालमोनिडी एंड सनफिश फैमिली इज कॉल्ड सेंट्रोर्चिडी। पाइक फैमिली कॉल्ड सुसिडी एंड कैटफिश फैमिली विच इज ऑल्सो कॉल्ड इक्टालूरिडी एंड द लास्ट वन इज पर्च फैमिली विच इज ऑल्सो कॉल्ड पर्सिडी। कैटफिश फैमिली विच इज ऑल्सो कॉल्ड इक्टालूरिडी। सम जनरल आइडेंटिफिकेशन ऑफ कैटफिश फैमिली इज इक्टालूरिडी रेंज फ्राम वेरी स्मॉल टू वेरी लार्ज फिश। Do not have scales and possesses 8 sensory barbels or whisker around their mouth. 4 on the chin, 2 on the snout and 1 on each corner of the mouth. Their body is flat from undersides. They have 3 median fins, that is anal fin, adipose fin and dorsal fin. Other fish that belong to this fish family include black bullhead, brown bullhead, channel catfish, flathead catfish and yellow bullhead. सनफिश फैमिली विच इज़ आल्सो कॉल्ड सेंट्रोर्चिडी। सम जनरल आइडेंटिफिकेशन ऑफ सनफिश फैमिली इंक्लूड मेंबर ऑफ दिस फैमिली हैव पेन शेप बॉडी एंड कनेक्टेड टू पार्ट डोर्सल फिन। देयर बॉडीज आर डीप एंड कंप्रेस्ड लेटरली विच प्रोवाइड देम विद अ राउंड एंड थिन पैनकेक लाइक अपियरेंस। देयर फिन्स ऑफन हैव बोथ सॉफ्ट रेज एंड स्टिफ स्पाइंस दैट प्रोवाइड प्रोटेक्शन फ्रॉम प्रीडेटर्स। मेंबर ऑफ दिस फैमिली इंक्लूड ब्लैक क्रैपाई, ब्लू गिल, ग्रीन सनफिश, लार्ज माउथ बास, पम्पकिन सीड एंड स्मॉल माउथ बास। ट्राउट एंड सालमन फैमिली। सालमन इज बेसिकली द कॉमन नेम फॉर सेवरल स्पीशीज ऑफ रे फिन फिशेज इन द फैमिली सालमोनिडी। मेंबर ऑफ दिस फैमिली हैव टॉर्पीडो शेप बॉडीज एंड एन एडिपोज फिन। मेंबर ऑफ दिस फैमिलीज आर ऑल्सो कंसिडर्ड एनाड्रोमस विच मीन्स दे लिव इन बोथ फ्रेश एंड साल्ट वाटर। वैन इट्स टाइम टू स्पॉन दे हैड बैक टू फ्रेश वाटर। अदर फिश इन द सेम फैमिली इंक्लूड बुक ट्राउट, कोह सालमन, लेक ट्राउट एंड लेक वाइट फिश। पर्च फैमिली विच इज ऑल्सो कॉल्ड पर्सिडी फैमिली। देर आर सम करेक्टरिस्टिक्स विच डिस्टिंग्विश द पर्च फैमिली फ्राम अदर फिश स्पीशीज। Member of this family have torpedo-shaped body and separately two-part dorsal fin. Fishes within the perch family have fins with both soft ray and stiff spines. The anal fin has two spines in front. Perch family members are readily distinguished from trout and salmon because perch lack an adipose fin, the small fatty fin located on the back of trout and salmon between the dorsal and tail fin. And fish belong to perch families are walleye and yellow perch. And the last one is pike family, which is also called Isocidae family. Member of this family have torpedo shaped bodies, a small one part dorsal fin near the tail and duck billed snout. They are easily distinguished from other fishes by their long cylinder bodies and duck shaped bill. Their large mouth contain needle sharp teeth which are very effective in grasping and holding fish. Pike have forked tail and a single dorsal fin located far back on the body, and their example is musculonge and northern pike. These are references.